हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो आज का हमारा जो टॉपिक होगा कि हमें हिचकियाँ क्यों आती हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पर न्यू हैं तो काइंडली इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी इस वीडियो को। आपने अक्सर सुना होगा या फिर देखा भी होगा कि जब हम खाना खाते हैं तो हमें हिचकियाँ आती हैं। क्या आप जानना चाहते हैं ऐसा क्यों होता है? तो बने रहिए वीडियो के लास्ट तक। दरअसल जो हमारे बॉडी के अंदर मेन रिस्पॉन्सिबल ऑर्गन होता है हिचकियों के लिए, वो होता है हमारा डायफ्राम। क्योंकि जब हम ऑक्सीजन इनहेल या फिर एक्सहेल करते हैं तो डायफ्राम हमारी बहुत हेल्प करता है। हमें हिचकियाँ अक्सर तभी आती है जब हम कुछ तीखा खा लें या फिर खाना जल्दी जल्दी खा लें या फिर हम ज़ोर ज़ोर से हंसने लगें। क्योंकि जब हम ज़ोर से हंसते हैं तो हमारे लंग्स के अंदर बहुत ही ज़्यादा एयर चली जाती है, जिससे हमारा डायफ्राम इरिटेट हो जाता है और जो हमारा एपिग्लोटिस है वो बंद हो जाता है, जिससे हमें हिचकी आने शुरू हो जाती है। तो आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।